फैक्ट्स नंबर 1, किंग कोबरा एक ऐसा सांप है जो रहने के लिए घोंसला बनाता है। फैक्ट्स नंबर 2, कंगारू एक ऐसा जानवर है जो कभी पानी नहीं पीता। फैक्ट्स नंबर 3, बंदरों और मनुष्यों का डीएनए आपस में 98% मिलता। फैक्ट्स नंबर 4, टार्डिग्रेड एक ऐसा जीव है, इसे मारना दुनिया में सबसे ज्यादा कठिन है। फैक्ट्स नंबर 5, कोआला एक ऐसा जानवर है जिसका आधार कार्ड बनाया जा सकता है। इस जानवर के फिंगरप्रिंट एकदम इंसान के जैसे ही होते हैं।